प्लास्टिक की बोतल को अब फेंकना नहीं, सिर्फ 4 आसान स्टेप्स में बनाइए। एक शानदार रिमोट कंट्रोल एयरप्लेन। सबसे पहले बोतल को आधार बॉडी के रूप में इस्तेमाल करें। फिर उस पर एक डीसी मोटर लगाएं जो आपकी फ्लाइट का पावर सोर्स बनेगी। 2 हल्के पंख विंग्स लगाएं और 4 छोटे मोटर ब्लेड्स जोड़ें ताकि दिशा बदलना आसान हो। एक बड़ी बैटरी लगाकर पावर बढ़ाएं और फ्लाइट कंट्रोलर के जरिए सही से उड़ान कंट्रोल करें। अब देखिए कैसे आपकी प्लास्टिक की बोतल बदल जाती है एक उड़ने वाले छोटे हवाई जहाज में।